गाइस इस वीडियो में देखिए खांसी ने क्या गजब कर दिया है। और खांसी ने सोते को उसकी गर्लफ्रेंड के पास भी तुमको बोले थे बाइक लेकर आओ तो तुम खांसते कूदते आ रहे हो। आज रोज डे आप गर्लफ्रेंड के पास कैसे जाएंगे? अबे तू टेंशन मत ले, मेरे पास जाने का जुगाड़ है। कौन सा जुगाड़ है बे? ये वाला जुगाड़ है। साले तू बैठो ऊपर। कुछ तो गड़बड़ है भैया। हैप्पी रोज डे बेबी। थैंक यू बेबी। चुप रहो, भैया अंदर हैं। और अभी तो रुको। अबे साले